بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اب آپ کے سامنے بلا تخیر دعوت خطاب ہے محترم جناب حضرت مولانا محمد اکرم زاہد بٹھوی صاحب، آپ سے گزارش ہے کہ انتہائی جمی کے ساتھ تشریف رکھیں، ان کی آمد سے پہلے اپنی بیداری کا ثبوت دیں، نعرہ بلند کریں، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، ختم نبوت، ختم نبوت، عظمت صحابہ، عظمت صحابہ۔ اب آپ کے سامنے تشریف لاتے ہیں حضرت مولانا محمد اکرم زاہد بٹھوی صاحب۔ الحمد للہ الذی لم یتخذ ولدا ولم یکن لہ شریک فی الملک ولم یکن لہ ولی من الذل وکبرہ تکبیرا۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي قل أزواجك وبناتك ونساء المؤمنين ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ احکم الحاکمین دی ذات واسطے، درود و سلام امام الانبیاء جناب حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے سامعین و حضرات، اج دی اس پیاری مجلس دی اندر میں تسا احباب دی سامنے
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیاں بیٹیاں دی عزت عظمت سیرت دے حوالہ دے نال چند گزارشات کرانگا۔ اللہ دے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیا چار بیٹیاں نے، بھائی انہاں بچیاں نو یا تے تھلے اتار دیو یا چپ کرا دیو۔ اللہ دے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیا چار بیٹیاں اور تین بیٹے، بعض بھائیاں نو اے مغالطہ لگ گیا ہے، او اللہ دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی ایک بیٹی سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، انہاں دا تے اقرار کردے نے کہ سیدہ فاطمہ آپ دی بیٹی ہے، لیکن باقی تنہاں دا انکار کیتا جاندا ہے۔ تو حضرات، اس کائنات دے اندر سب تو عزت والی اگر کوئی ہستی ہے تو جناب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، جویں نبی پاک علیہ الصلات والسلام اللہ نے اس طریقے دے نال اللہ دے پاک پیغمبر علیہ الصلات والسلام دی اولاد بھی آلہ ہے، آپ دیاں چارے بیٹیاں ایمان والیاں، چارے بیٹیاں آپ دی صحابیہ، چارے بیٹیاں جنت والیاں۔ اللہ ذل جلال والاکرام دی یہ مرضی ہے کہ رب العالمین نے بیٹے بھی تین عطا فرمائے، لیکن او تینے بیٹے چھوٹی عمر دے اندر اللہ ذل جلال والاکرام نے دے کے میرے محبوب پیغمبر نو پھر واری واری واپس بھی بلا لے۔ چار بیٹیاں، اینا چواں بیٹیاں نے جوانیاں مانیاں، محبوب علیہ الصلات والسلام نے اینا دے نکاح فرمائے، پھر آپ دی زندگی پاک دی اندر آپ دیاں تین بیٹیاں اللہ نو پیاریاں ہو گئیاں۔ چوتھی بیٹی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا او زندہ رہیاں، اللہ دے محبوب پیغمبر علیہ الصلات والسلام دے اس دنیا تو رحلت فرما جان تو بعد چھ مہینے بعد آپ دیو پیاری اور دل دا ٹکڑا سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی اپنے باپ نو جا ملیاں۔ تو حضرات توجہ فرمانا، میں اج دی مجلس دی اندر اللہ دے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی سب تو بڑی بیٹی سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا، جو آپ دی سب تو بڑی بیٹی ہے، انہ دی سیرت عظمت شان دے حوالہ دے نال چند گزارشات کرانگا۔ اللہ رب العالمین نے اپنے قرآن دے اندر اعلان فرمایا
अल्लाह फरमांदे ने लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्ज यखलुकु मा यशा यहाँ बोले मैं अशाऊ इनाज़ों व यहाँ बोले मैं अशाऊ ज़ुकूर औ युज़व्वेजो हुम ज़ुकराना व इनाज़ों व यजालु मैं अशाऊ वकीमा। जमीनो आसमान दा मालिक कौन है? मेरा अल्लाह। अल्लाह जिन्हों चांदा है बेटियां अता फरमा देंदा है। अल्लाह जिन्हों चांदा है बेटे अता कर देंदा है। रब्बुल आलमीन जिन्हों चांदे ने बेटे ते बेटियां इकट्ठे अता कर देंदे ने। अल्लाह जुल जलाल जिसनों चांदा है ना बेटा देंदा है ना बेटी अता करदा है। ए मर्जी मेरे रब दिए अता करे ते नबियां नूं अता कर दे ना दे ते नबी भी तरले कर दे रहन। अल्लाह अपने नबियां नूं भी अता नहीं करदा। जे मर्जी मेरे रब दी होवे रब चांदा ते पाक नबी दे बेटियां नूं भी जिंदा रख सकदा सी। लेकिन अल्लाह पाक ने मेरे पाक नबी दे तीन बच्चे छोटी उम्र दे अंदर दे के वापस बुला ले और बेटियां दियां बहारां अल्लाह दे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख रहे ने। हजरात सैयदा जैनब बेटियां वाले हो जरा तवज्जो फरमाया जे। सैयदा जैनब रजी अल्लाहु ताला अन्हा मेरे पाक पैगंबर दी बड़ी लाडड़ी ते प्यारी बेटी है। अल्लाह दे पाक नबी अक्सर फरमाया कर दे मेरी जैनब ने मेरे वास्ते बड़े ही दुख बर्दाश्त कीते ने। मेरी बेटी जैनब ने मेरे वास्ते बड़िया तकलीफा बर्दाश्त कीतिया ने। मेरी बेटी जैनब ने मेरे वास्ते बड़े दुख बर्दाश्त कीते ने। क्यों? सैयदा जैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा उदो जवान सन जदो मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नू अल्लाह पाक ने नबूवत दा ताज पहनाया ते रब ने डिप्टियां लगा दितियां ने। मेरिया महबूबा मेरी तौहीद दा ऐलान कर दे मेरा पैगाम इन्हां लोगों तक पहुंचा दे ते अल्लाह दे पाक पैगंबर इन्हां मक्के वाले अम्दे सामने रब दी तौहीद दा ऐलान कर दे ने। अल्लाह फरमांदे ने सोनिया ओही पैगाम है जेड़ा पैगाम तेरे तो पहले हर नबी अपनी कौम नू दे के गया है। ओ पैगाम की है कुल या अय्युहन्नास इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ अल्लज़ी लहू मुल्कु समावाति वल अर्ज ला इलाहा इल्ला हुवा युही वा युमीत फालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह मेरे महबूब पैगंबर जदो मक्के वाले नूं ये पैगाम दिता मक्के वाले हो अल्लाह तो इलावा इला कोई नहीं अल्लाह तो इलावा मुश्किल कुशा कोई नहीं अल्लाह तो इलावा बिगड़िया सवारन वाला कोई नहीं अल्लाह तो इलावा तियां ते पुत देन वाला कोई नहीं अल्लाह तो इलावा पूरी कायनात दा निजाम चलान वाला कोई नहीं।
सारी कैनात दा निजाम चलान वाला है ते कल्ला अल्लाह जुल जलालिए। जदो मेरे आका ने आ ऐलान फरमाया ते मक्के दे जेड़े काफर ते मुशरक लात उज़ाउ बल मनात दी पूजा करन वाले उन्हां दे ते दिलम दे अंदर अग लग जांदी है। मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे दुश्मन बन गए वैरी बन जांदे ने। हजरात मेरे पाक पैगंबर नू अमीन मनदे सन मक्के वाले, मेरे पैगंबर दे अखलाक नू मनदे सन, मेरे नबी दे हुसन अंदर मक्के वालिया नू कोई इख्तलाफ नहीं सी। मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी सूरत नू मनदे सन, मेरे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे हया दे बड़े कैल सन, बल्कि आंदे सन अगर साडियां कवारियां औरतां ने भी हया दा सबक सिखिया ते मुहम्मद दे चेहरे तो सिखे आए। हया वाले भी मनदे सन, लेकिन इख्तलाफ केड़ी गल तो पे आए। मेरे आका ने जदों फरमाया कि अल्लाह तो इलावा इलाह है ही कोई नहीं, अल्लाह तो इलावा होर कोई मुश्किल कुशा कोई नहीं, बस इथो मेरे पाक नबी नाल दुश्मनियां चल पैंदियां ने, मेरे नबी नाल मुखालफत चल पैंदियां ने। हुण मेरे पाक पैगंबर अल्लाह दी तौहीद दे बयान वास्ते अल्लाह दे नबी ने कोई मुखालफत दी परवाह नहीं कीती। ए नहीं सोचिया कि मैनू इस गल दी वजह नाल गालियां पैंदियां ने ते मैं कुछ बात ही नरम कर जावां। मेरे रस्ते अंदर कंडे बिछांदे ने ते मैं गल कहन तो बाज आ जावां, मेरे रस्ते दे अंदर रुकावटां ले आ रहे ने ते मैं ए तौहीद दा पैगाम ही बंद कर देवां, या मेरे गल दे अंदर मियां कपड़े पा के खिंच रहे ने ते मैं इन्हां नूं रब दी तौहीद ही ना सुनावां। सब कुछ गुवारा कीता लेकिन अल्लाह दी तौहीद नूं बयान करन तो मेरा नबी पिछे नहीं हटिया। हजरात मेरे वल तवज्जो करना, अल्लाह दे नबी एक दिन इंज बाजार अंदर निकलदे ने ते मेरे आका ए कोई ऐलान कर रहे ने, ओ मक्के वाले ओ पलो ला इलाहा इल्लल्लाह तमलिकुल अरब वल अजम ला इलाहा इल्लल्लाह तुफले हो। ऐब दावते ऐ पैगामे मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा ते पीछे अबू लाब लग जांदा है, मेरे महबूब नू पत्थर मारने शुरू कर देंदा है। अगे अगे मेरे पाक नबी जा रहे ने, पीछे पीछे अबू लाब जेड़ा ए जालम नबी पाक नू पत्थर मारदा जांदा है ते मेरे महबूब पैगंबर दे इन्ना प्यारे पैरां ते पत्थर वज रहे ने। पत्थर वजदे वजदे अल्लाह दे पाक नबी दियां एड़ियां विचों खून चल पैंदा है ते मेरे पाक नबी दी सब तो बड़ी बेटी जेड़ी सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उन्हां दी नज़र पै जांदी है कि मेरे अब्बा जान नूं मारिया जा रहा है, मेरे अब्बा जान ते पत्थर बरसाए जा रहे ने ते मेरे महबूब पैगंबर दी बेटी जदों अपने अब्बा जान दे जिस्म तो खून चलदा वेंदियां ने अल्लाह दे नबी घर तशरीफ लै जांदे ने ते सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने अब्बा जान दे कदमां नूं साफ कर दियां ने, अपने अब्बा जान दे जिस्म तो बेटी सैयदा ज़ैनब अपने प्यारे दुपट्टे नाल अपने अब्बा जान दा लहू साफ कर दियां ने ते नाल आंदियां ने, ए मेरे अब्बा जान
तुहानू क्यों मार देने, तुसी इन्हां दा ते कोई नुकसान नहीं कीता। ते मेरे आका फरमांदे ने, ए मेरी बेटी ज़ैनब ना परेशान हो, ए दावती ऐसी है, ए पैगामी ऐसा है, जेड़ा भी मेरे तो पहले ए पैगाम अपनी कौम नू देंदा रहा है, नीति ये उनू इसे तरह ही मारा पिया ने। प्यार ये ज़ैनब तेरे बाप दे जिस्म तो ते खून ही निकले है, ते तीए परेशान हो गई है। तेरे बाप तो पहले जिन्ने रब दी तौहीद दा ऐलान कीता है, रब दी वहदानियत दा होका दिता है, ए मेरी बेटी ज़ैनब ऐसे ऐसे भी अल्लाह दे प्यारे गुजरे ने, जिन्हां दे सिरां ते आरे रख के ते उन्हां नू चीर दिता गया है। ओए उकाड़े दे अब्बासिया, मैं रब दा वास्ता दे के कहांगा, ए तौहीद दे मसले नू मामूली मसला ना समझ, रब दी तौहीद दे बयान ते मेरे पैगंबर दे प्यारे जिस्म विचों खून दियां ततीरियां चलियां ने। ए तौहीद दा मसला इनू आम मसला ना समझ, अल्लाह दी तौहीद दी खातर मेरे पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम दी कंड पाक ते गंदियां ओजरियां रखियां गईयां, मेरे नबी ते ओ वी वेला बर्दाश्त कीता। मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रब दी तौहीद दी वजह नाल ताइफ वे जा के पत्थर खादे ने, मेरे नबी ने ओ वी बर्दाश्त कर लिया। रब दी तौहीद दी वजह नाल मेरे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदाने ओहद विच ने, ते आप दे सर पाक विच लोहे दियां कड़ियां खुब जांदियां ने। मेरे नबी ने ए ते बर्दाश्त कर लिया, लेकिन रब दी तौहीद दा नगमा बुलंद करन तो नबी ने कदम पीछे नहीं हटाया। मेरे पाक नबी दे दंद मुबारक शहीद हो जांदे ने अल्लाह दी वहदानियत दी वजह नाल। ते अम्मा जी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने जदों मेरे पाक नबी दे सर पाक विच लोहे दियां कड़ियां खुबियां वेखियां, आप दे दंद मुबारक शहीद होए ने, नबी पाक दे जिस्म तो खून चर रहा है। ते मां जी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा पता है की आंदियां ने, आंदियां ने महबूबा मैनू ये ते दसो ना, भला अज दे दिन तो भी वध तुसा कदे कोई तकलीफ वेखी होएगी, अज दे दिन तो वध भी सोनिया तुसा कोई मार खादी होएगी। ते मेरे आका जरा खामोश हो जांदे ने, अल्लाह दे पाक नबी ने फिर फरमाया, ऐशा ते कोई तकलीफ नहीं, मैं ताइफ दी बस्ती अंदर इंदे नालों भी बहुतियां तकलीफा बर्दाश्त कीतियां ने। हजरात जेड़ी गल मैं तेनू समझाना चाहना, मेरे नबी ने ताइफ विच पत्थर खादे ने, जिस्म तो खून दियां ततीरियां चलियां ने। हजरत ज़ैद रजी अल्लाह ताला अनु फरमांदे ने, मैं नबी पाक दे पैरां तो जुत्ती लान लगना, ते जिस्म दा खून चल चल के अल्लाह दे नबी दे कदमां विच पहुंचदे, ते आप दे पैरां दे नाल जुत्ती चंबड़ जांदी है, खून अल्लाह दे नबी दा ठंडा होया, ते नबी पाक दे पैरां दे नाल जुत्ती चंबड़ जांदी है। मैं उतारन लगना ते जुत्ती नहीं उतरदी। हजरात हजरत ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अनु मेरे आका नू अर्ज करदे ने, महबूबा इन्हां ताइफ वाले वास्ते बद्दुआ कर दियो, अल्लाह दे नबी इन्हां ते साडी मेहमान नवाजी भी ना कीती, सोने आए इन्हां ते तुहाडी गल सुनना भी पसंद ना कीती, महबूबा इन्हां वास्ते बद्दुआ कर दियो। हजरात
जात ऐनी कायद ऐनी मुर्शद अज भी तेन जमातां दे बड़े बड़े सिर चुकन वाले कायद ते नजर आ रहे ने, टोपियां वाले कायद भी नजर आ रहे ने, बड़े बड़े जमातां दे सरबरा तेन नजर आ रहे ने, पर अल्लाह जुल जलाल दी कसम है जितने मर्जी बड़े हो जान मेरे कायद मुहम्मद मुस्तफा दी जुत्ती दी धूड़ दा मुकाबला भी नहीं कर सकदे। ओ जालिमो तुसी नबी दी सीरत ते बयान करदे हो खुद क्यों नहीं अमल करदे, मेरे पैगंबर नूं उन्हां वास्ते बददुआवां नहीं कीतियां, उन्हां नूं नबी ने गालियां नहीं कढ़ियां। अज अगर जमात दे किसे कायद दे बारे कोई मामूली बात कर दिंदा ते उन्हूं जनाब गालियां दे तूफान तो ले जांदे ने, ते जमातां दे कायद भी बड़े खुश ने जिन्ना कोई वर्कर गालियां बहुतियां मुखालफ नूं कढेगा उन्ना ही अपनी जमात दे ओहदे दे के नवाजिया जांदा है। और डुब के मर जाना चाहिदा ऐसे कायदी नूं, मेरे पैगंबर नूं ते रब वल्लों फरिश्ता भी आके आंदा है, ए अल्लाह दे अल्लाह दे नबी मैं पहाड़ां दा फरिश्ता वां, अल्लाह ने मैनू भेजिया, रब ने कहा कि मेरे नबी नूं पुछ लै जे मेरा सोना नबी आंदा है, रब देख रहे ने सब कुछ, ते अल्लाह दे पाक नबी नूं आके फरिश्ता ए भी कह रहा है सोनिया तुहाडा हुक्म हो जाए तुहाडा इशारा हो जाए ते इन्हां दोवां पहाड़ां नूं चला के ते इन्हां दो बस्तियां नूं तबाहो बर्बाद कर देवांगे। अल्लाह दे नबी ने ए नहीं आखिया ए किन्ना वास्ते सीरत है ए किन्ना वास्ते नबी दा किरदार है, अगर मौलवी इंदे ते अमल नहीं करदे अगर जमातां दे कायदी इंदे ते अमल नहीं करनगे कोई हिंदू आके अमल करेगा कोई सिख इन्हां ते आके अमल करेगा कोई ईसाई मेरे नबी दी इन्हां चीजां नूं आके अपनाएगा। ओ आओ अपनी जिंदगी अंदर दोस्तों इनकलाब लियाओ, इन्हां लोगां नूं सुनाना ते बड़ा सौखा है पर अल्लाह दे नबी दी सीरत नूं अपने उत्ते अपनाना बड़ा औखा है। मेरे नबी ने बद्दुआ दुश्मन वास्ते नहीं कीती, अल्लाह दे नबी ते दुआ करके राजी होए ने, मैदाने ओहद अंदर भी मेरे नबी ने कोई फरमाया ए मेरी आशा इंदे नालों वध तकलीफा मैनू, मैं ताब तवे इंदे नालों वध तकलीफा मैनू ताइफ दे अंदर आईया ने, हाला मैदान ओहद अंदर इन्नी तकलीफ है कि आपकी बेटी सैयदा हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा अपने अब्बा जान दे जख्म नूं साफ कर दिया पईआं ने, जूं जूं बेटी जख्म साफ कर दिए अल्लाह दे पाक नबी दे जिस्म तो खून तेज हो जांदा है। हजरत अली ढाल विच पानी ले आंदे ने ए जख्मां नूं साफ कीता जा रहा है, अता के दुपट्टे कपड़े सार के मेरे पाक नबी दे उन्हां जख्मां दे अंदर ए सवा रख दिती जांदी है ताकि नबी दा खून रुक जाए। इन्नियां तकलीफां दे बावजूद मेरे नबी ने की किया है, अल्लाहुम्मा हदे कौमी अल्लाहुम्मा हदे कौमी फइन्नहुम ला यालमून, मेरे रब्बा इन्हां नूं हिदायत दे दे ए मैनू समझे नहीं इन्हां मैनू जानिया नहीं, मेरा नबी ते अपने दुश्मनां नूं मेरे नबी ने दुआवां दित्तियां ने, मेरे नबी ने अपने सहाबा कोलों अपने वैरियां ते दुश्मनां नूं गालियां नहीं कढवाईयां दोस्ता मंदा नहीं बलवाया, ते आ जिहड़ी गल मैं समझाना चाहना मेरे पा
पाक नबी दी बेटी सैयदा जैनब रजी अल्लाह तआला अन्हा अपने अब्बा जान दे मक्के अंदर सारे दुख ते तकलीफां वेंदियां ने ते परेशान हो जांदियां ने अपने बाप ते गम नाल गम वढदियां ने ते मेरे आका फरमांदे ने ए मेरी बेटी जैनब परेशान ना हो जे आ औखे वेले ने ते सौखा वक्त भी आ जाएगा। आखर वक्त गुजरदा रहा मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए नमके वाले हम दे सताए अल्लाह दे नबी नु ए हुक्म हो जांदा है के सोनिया तू मक्का छाड़ के मदीने वाल हिजरत कर जा ते मक्के दे अंदर अल्लाह दे पाक नबी ने अबू अल आस रजी अल्लाह ताला अन्हा अजे उदो मुसलमान नहीं सन होए ते अल्लाह वालों भी अजे कोई पाबंदी नहीं सी आई के मोमिना औरतां दा निकाह मुसलमान औरतां दा किसे काफर ते मुशरक नाल ना कीता जाए अजे आर्डर भी नहीं आया। मेरे पाक नबी ने अपनी बेटी सैयदा जैनब दा निकाह हजरत अबू अल आस नाल कर दिता है। वेला गुजरदा रहा अल्लाह दे पाक नबी मक्की मदीने तशरीफ ले आंदे ने कुछ वक्त गुजरिया उधर मैदाने बदर जेड़ा वो सज जांदा है मेरे पाक पैगंबर मैदाने बदर अंदर पहुंचे ने आप दे जान हिसार वो भी मैदाने बदर अंदर पहुंचते ने उधर मेरे पाक पैगंबर दे दुश्मन मक्के वाले भी आ जांदे ने इन्हां दुश्मना दी साफ अंदर मेरे नबी दा अपना दामाद हजरत अबू अल आस रजी अल्लाह तआला अन्हो वो भी आ जांदे ने मक्के दे मियां जदों ताइफ मेरे महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा ते बदर दे अंदर इन्हां काफरां दा आपस विच मुकाबला हुंदा है। अल्लाह ने नबी ते नबी दे साथियां नूं उस बदर दे मैदान विच फतह अता फरमाई अल्लाह ने इज्जत नाल हम किनार फरमाया मक्के दे मुशरक ते काफर जेड़े ने ओ 70 कैदी बना लेने उन्हां कैदियां दे अंदर मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा अपना दामाद अबू अल आस भी कैदी हो बन जांदा है। नबी दा चाचा हजरत अब्बास भी कैदी बन गए आका वापस मदीने तशरीफ ले आंदे ने नबी पाक अपने सहाबा दे नाल मशवरा करदे ने मेरे सहाबा इन्हां कैदियां दे नाल की सलूक कीता जाए। सहाबा अपनी अपनी रह दे रहने हजरत उमर रजी अल्लाह तआला नो ए रह देंदे ने महबूबा जेड़े मेरे रिश्तेदार ने उन्हां नू मेरे हवाले कीता जाए मैं उन्हां दियां गर्दना कट देवां जेड़े अबू बकर दे रिश्तेदार ने सोनिया उन्हां ते हवाले कीता जाए उन्हां दियां गर्दना ओ कट दे। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला नू आंदे ने महबूबा इन्हां कोलों फिदिया लैके ते इन्हां कैदियां नू रिहा कर दिता जाए। अल्लाह दे पाक नबी हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अनु दी इस रह ते मशवरे नू कबूल कर दे ने मेरे नबी ने ऐलान कर दिता जिन्ना जिन्ना दे कैदी ने ओ मक्के वाले ओ अपने अपने कैदियां दा फिदिया भेजो ते तुहाडे कैदियां नू रिहा कर देने आ। हाय मेरे अल्लाह उधर मक्के दे अंदर मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी प्यारी बेटी सैयदा जैनब उन्हां तक भी खबर पहुंचदी है कि मेरे बाप ने ये ऐलान कीता है ते इन्हां दे सिर दे ताज हजरत अबू अल आस रजी अल्लाह तआला अनु भी मेरे पैगंबर दी कैद
जलंधर ने नबी पाक दी प्यारी ते लाडड़ी बेटी सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला ना अपने खामंद दी रिहाई वास्ते अपना हार उतार दिया ने, अपना हार उतार के ते अबूलास ते भाई दे हाथ मक्के ओ मदीने रवाना कर दिया ने। ते आंदिया ने वे वीरा होर ते मेरे कोल चीज कोई नहीं, ते मेरे बाप नू नाले मेरा सलाम कह देना। ते वीरा नाल मेरे बाप नू ए हार पेश कर देना, ते नाल मेरा पैगाम दे देना, तुहाडी बेटी कोल होर ते चीज कोई नहीं, ते खामन दी रिहाई वास्ते आहार रख लो, ते मेरे खामन अबू अलास नू रिहा कर दियो। मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंज सहाबा दे अंदर बैठे ने, लोग मार रहे आ रहे ने, अल्लाह दे पाक नबी जिंदा भी माल आंदा उस कैदी नू आका रिहा कर दे जा रहे ने। ते बैठियां बैठियां मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे कोल एक आन वाला आ जांदा, उन्हें एक हार मेरे पाक नबी दे हत्थां ते रखे आए। ओ बेटियां वाले, ओ मावां वाले, ओ जरा मेरे वल तवज्जो करना, इत्थे मेरियां भैणां बेटियां मावां ए वी नसीहत लैके चलियां जान। नबी दी बेटी है ते मां दा हार है, मां दा हार अपने खामन दी रिहाई वास्ते कुर्बान कर रही ने। अल्लाह दे नबी दे कोल जदों बेटी दा हार आया, मेरे पाक नबी पहचान जांदे ने, अल्लाह दे नबी दे हत्था ते हार आया है। सहाबा वेंदे ने ते मेरे नबी रो लग पैंदे ने, मेरे पैगंबर दे आंसू तेज हो जांदे ने, ते नाल फरमांदे ने मेरे सहाबा आहार ते मेरी खतीजा दा सी, आहार ते मेरी खतीजा दा सी। ओ काड़े दे अब्बासिया जो जियां दा वेला अच्छा गुजरिया होवे, मियां बीवी दी जिंदगी दा दौर आला गुजरिया होवे, खामन चला जाए ते बीवी याद करदी रहिंदी है, ते जे बीवी चली जाए ते खामन याद करदा रहिंदा है। ए ते एक आम दुनिया दे जोड़ियां दी बात है, ए ते जोड़ा ही बड़ा आला है। मेरा नबी खतीजा नू क्यों ना याद करदा, मेरे पैगंबर खतीजा नू याद करके क्यों ना रोंदे। नबी पाक नू हजरत खतीजा नाल प्यार ते मुहब्बत बड़ियां, मां जी खतीजा नू अल्लाह दे पाक नबी नाल बड़ियां मुहब्बत। हजरत खतीजा बड़ियां मालदार सन, लेकिन जदों नबी पाक नाल निकाह हो जांदा ते सैयदा खतीजा अपने माल ते मान नहीं कीता, अल्लाह दे पाक नबी नू अर्ज कर दिया ने, महबूबा ए माल सारा मेरा, अज तो बाद तुहाडा जिथे दिल करदा सोनिया नू खर्च कर दियो। कौन खतीजा, मेरे नबी खतीजा खतीजा क्यों ना कर दे। मेरे पाक नबी नू रब दी तौहीद वास्ते जदों शेबे अबी तालब दे अंदर बंद कीता गया, ते मां जी खदीजा रजी अल्लाह ताला नहावी मेरे पाक नबी दे नाल उस कैद विच बंद हो जांदियां ने। ए कोई मामूली खातून ते नहीं, एडी शहजादियां दी जिंदगी गुजारन वाली। कौन सैयदा खदीजा, इन्नी अमीर तरीन सैयदा खदीजा, जिन्हां दे ऊंट भी सोने ते किलिया नाल बने जांदे, पर मेरे पाक नबी ते माल भी कुर्बान कर दिता है। अता कि ऐसा वक्त आ गया, अम्मा जी खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा इस कैद अंदर खान पीन नहीं मिलता, ते मां जी खदीजा मेरे नबी दा साथ देंदे दरख्तां दे पत्ते खा के गुजारा कर लिया है। ए भी ते उन्हां दी बेटी ज़ैनबे दरख्तां दे पत्ते खा के सैयदा खतीजा गुजारा करन वालियां।
जदों ढाई तीन साल दा कैद अरसा गुजर जांदा ते मौजी खतीजा रजी अल्लाह ताला ना भुखा कट कट के इंज कमजोर हो जांदियां ने ते मेरा नबी फिर इन्हां नू कदम कदम ते क्यों ना याद करदा। ओ दोस्ता मैं दस रिहा वा अल्लाह दे पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जदों अपने हाथ ते हार रखी है ते मेरे नबी रो लग पे क्यों अल्लाह दा रसूल रो ले आए एक पासे हार वे के ते अपनी महबूब बीवी खतीजा याद आ जांदी है दूजे पासे परदेसन बेटी जैनब याद आ जांदी है। अल्लाह दे नबी रोई जा रहे ने ते नाल फरमांदे ने खतीजा ते खतीजा ही सी सहाबा बड़े परेशान होंदे ने अल्लाह दे नबी दे कोल माल ते पहले भी बड़ा आया लेकिन आप दी अखा विचों आंसू नहीं गुजरे आए कहां राए अल्लाह दे नबी इनू वेख के रोन लग पै ने ओए धीआं ते धीआं ही होंदिया ने बेटियां दीआं चीजा फिर निशानी जेड़ा मां दे के गई है मां दुनिया तो रहलत फरमा गई है मां खतीजा दी निशानी है। अल्लाह दे नबी बड़े ही परेशान ने रो रहे ने ते सहाबा आंदे ने सोने वजह की है क्यों परेशान हो फरमाया आ हार जेड़ा मेरी बेटी जैनब ने भेजे है ये हार शादी दे मौका ते उनदी मां खतीजा ने तोहफा दिता सी। नबी पाक रो रहे ने ते नाल सहाबा नू फरमांदे ने अदलो इंसाफ वेख लै मेरे नबी ने ये नहीं आखिया मैं ते कायदा मैं ते रहबरा मैं जिवें मर्जी कर लवां जिवें अज कल दे जमातां दे अमीर ने जिन्नू चाहे तां कर दे ते जेड़ा उंदी चंगी बुरी गल दा जवाब देवे ओनू चाहे ते थां कर दे ओए कमले ओए दुनिया दे टकियां दे ओदे लैके ते तुसी बड़े खुश हो रहे हो तुहाडे ओदियां दी जुत्ती जितनी भी कदर नहीं अल्लाह दे हां इज्जत ते मर्तबे जिन्नू मिल जान जेड़ा मुहम्मद दा गुलाम ते सहाबा दी गुलामी अंदर अपनी जिंदगी गुजार दा ओ तुहाडे टकियां दे ओदियां दी ओना नू की कदर है ओना नू की जरूरत ने ओ अल्लाह दे हां इज्जत पाल अल्लाह दे कोलो ओना नू इनामात मिल जान ते ऐही बड़ी कामयाबी है। मेरे पाक नबी ने की फरमाया ए मेरे सहाबा आ जेड़ा हार है मेरी बेटी जैनब ने भेजे आए ते उंदे कोल उंदी मां दा तोहफा निशानी है जे तुसी मशवरा दियो इजाजत देवो ते मैं अपनी बेटी नू उंदा हार वापस कर देवा उंदी मां दा हार मैं अपनी बेटी जैनब नू वापस कर देवा ते उन्हां दे खावंद अबू लास नू वी रिहा कर देवा। सहाबा आंदे ने सुनिया जिवें तुसी राजी हो उवें ही असी राजी आ मेरे पाक पैगंबर हजरत अबू लास नू बुलांदे ने ते आप फरमांदे ने अबू लास मेरे नाल वादा कर जा आहार भी लै जा ते मेरी बेटी नू दे देना ते नाल मेरे नाल वादा कर मक्के जाके ते मेरी बेटी जैनब नू मदीने रवाना कर देना। मतलब की है अबू औलाद हुन लंबियां जुदाइयां मेरियां बेटी कोलो बर्दाश्त नहीं कीतियां जांदियां बेटी भी बर्दाश्त नहीं कर सकदी ते मैं भी अपनी बच्ची दियां जुदाइयां लंबियां नहीं बर्दाश्त कर सकदा। अबू औलाद नू अल्लाह दे नबी क्यों बार बार अच्छा कहिंदे सन आंदे सन मेरा दामाद एवें ही लोग कमले गालियां देई जांदे ने नबी दे बड़े दामाद अबू औलाद नू मेरा नबी ते सारी जिंदगी तारीफां ही करदे रह आप फरमांदे ने अबू औलाद बड़ा ही अच्छा इंसान सी अबू औलाद मेरे नाल जेड़ा वादा कीता अबू औलाद ओ वादे ते पूरा उतरे आए। नबी पाक ने अपनी बेटी नू हार वापस कीता अबू औलाद भी वापस चले जांदे ने
जदों वापस मक्के गए अपनी घरवाली ते नबी दी बेटी सैयदा ज़ैनब नूं हार पकड़ांदे ने ते नाल नबी पाक दा उन्हां दी बेटी नूं पैगाम भी दे दिता है। इधर सैयदा ज़ैनब तैयार हो जांदियां ने अल्लाह दे पाक नबी दे प्यारे खा प्यारे दामाद अबू अलहसना अपने भाई दे नाल इन्हां नूं विदिया करदे ने। उधर मेरे पाक नबी ने दो सहाबिया नूं फरमाया मदीने तो बाहर जाओ मेरी बेटी ज़ैनबान वाली है ओनू लैके ते मदीने आ जाना। इधर नबी पाक दे दामाद अबू अलास रज़ी अल्लाह तआला अन्हो दा भाई लैके मेरे पैगंबर दी बेटी ज़ैनब नूं ऊंट ते सवार कीता ते मक्के लैके निकलन लगदा है। उधर मक्के वालियां नूं पता लगया अबू अलास ते उंदे साथियां नूं पता लगदा उन्हां आके नबी दी बेटी दा रस्ता रोक लिया है। आंदे ने ओए अबू अलास दे भाईआ कल ते इंदे बाप ने साडे सरदारां दीआं गर्दनां कटियां ने अज दिन दिहाड़ उस दुश्मन दी बेटी मक्के विचों चली जाए हो ही नहीं सकदा। अल्लाह अल्लाह ओ लोगो वेखो नबी पाक ने मेहनत कीती है दावत ते नबी पेश कर रहा है ते नबी दी बेटियां नु सजावा मिल रही ने। ए टोला अज दा नहीं उदों दा ही इन्हां दे वड्डियां दा किरदार भी इंज दा ही है। ए बेटियां ते तानो तशनी करदे ने अज भी फेसबुक ते वेंदे नहीं जे ओए जालिमो मुखालफतां तुहानू उन्हां ते बाप नाल ने मुखालफतां तुहानू उन्हां पैना ते वीरां नाल ने ते झगड़े तुहाडे उन्हां दे नाल ते सजावा कर बैठियां बाहया बेटियां नूं दे रहे हो। तुहाडा ते किरदार उन्हां मुशरकां वाला है तुहाडा ते किरदार उन्हां जालिमां वाला है। मेरे पाक नबी दी बेटी नूं इन्हां रोकिया बल्कि एक बार बेलसबद उदों अजे मुसलमान नहीं सी होया गुस्सा आंदा उन्हें नेजा चुकिया ते मेरे मुहम्मद दी बेटी ज़ैनब दे पेट विच नेजा मार दिंदा। और दुश्मन तो दुश्मन भी इंज दे कम ते नहीं करदा जेड़ी तरबदी तौहीद दा अज मजाक उड़ाया जा रहा है दीन इस्लाम दा जेड़ा मजाक उड़ाया जा रहा है। ओए दोस्ता उकाड़े वाले आ तैनू की पता है ये दीन इस्लाम वास्ते नबी ने किनियां कुर्बानियां दितियां ने। इस दीन इस्लाम वास्ते नबी दे घर वालिया ने किनियां कुर्बानियां दितियां ने। इस दीन इस्लाम वास्ते नबी दे सहाबा ने किनियां कुर्बानियां दितियां ने। इस दीन इस्लाम वास्ते सहाबियात ने अपने जिस्म तक कटवा लैने। ओए साडा ते अज हाल एवे रोटी मौलवी नूं आलूआं नाल खवाई जाए उंदी तकरीर विच मजा ही नहीं हुंदा आंदा इन्ने साडी खिदमत की कीती है। ओ जालिमा कदी ये भी सोचिया जे के तुहाडी आमद ते नारे लगदे ने तुहाडी आमद ते फुल्लां दीआं पत्तियां सुटियां जांदियां ने। अज मैं ते तुसी आओ ते फुल्लां दे हार गले विच पैंदे ने ते जेड़े नबी दी सीरत सुनान आए आ ओ ताइफ विच गए ते फुल्लां दे नाल इस्तकबाल ते नहीं होया। तू मियां अज सालन ते रोटियां तो तेरी नाराजगी पैसे थोड़े मिल जान ते तद नाराजगी खर्चा घट मिल जाए ते आइंदा साल उस जलसे नाल बाई काट है। मेरे नबी दी सीरत ते सानू इन्हें दस दी नबी ते भुखे भी जांदे ते रब दी तौहीद सुना के आंदे। मुतालबा कोई नहीं तू फुल्लां दीआं पत्तियां अपने जिस्म दे उत्ते सटा के भी बात चंगी नहीं आंदा। मेरा नबी ते जिस्म ते ऐस रेशम वगैरह जिस्म ते
पत्थर खा के भी एक अल्लाह दी तौहीद दी गल करदे जा रहे ने। अल्लाह अल्लाह मेरे पाक नबी दी बेटी है, दुश्मन ने जनेजा मारे आए। अल्लाह दे नबी बेटी सैयदा ज़ैनब दे पेट विच नेजा वजदा है। ओ लोगो क्यों ना मेरा नबी आंदा कि मेरी ज़ैनब बड़ी दुखी, मेरी बेटी मेरी ज़ैनब ने मेरे वास्ते बड़े दुख बर्दाश्त कीते। नबी पाक दी बेटी सैयदा ज़ैनब दे पेट अंदर बच्चा नेजा वजन दी वजह नाल नबी दी बेटी उठनी तो गिर जांदी है, पत्थर पिया है। ती अल्लाह दे पाक नबी दा वजूद आप दी बेटी दा जिस्म पत्थर ते लगदा है, पेट विचो बच्चा भी जाया हो जांदा है। ते अल्लाह दे नबी दी बेटी दे जिस्म तो खून चलदा पिया है। आए मेरे पाक नबी अपनी बेटी ज़ैनब दा इंतजार करदे पै ने। ओए उकाड़े दे अब्बासिया बेटी गई है, अज दुखी तेरी बेटी तेरे घर आए। मेरी बेटी दुखी मेरे घर आए, दुख ते तकलीफ दी वजह नाल दुश्मन दी दास्तान ते दुख सुना दिया। अगर बेटी दे अख विचों आंसू दा कतरा निकल जाए, बाप वेख के बर्दाश्त नहीं करदा, मां बेटी दे अख दा आंसू दा कतरा बर्दाश्त नहीं करदी। ए वीर अपनी भैन दे आंसू वेख के बर्दाश्त नहीं करदे। और सारी दुनिया दा बेटिया नाल प्यार ते मुहब्बत एक पासे हो जाए, कल्ले मेरे मुहम्मद पाक दी अपनिया बेटिया नाल मुहब्बत ते प्यार एक पासे हो जाए। मेरे पाक नबी दा जरा तसव्वुर दी दुनिया विच ते जा, मैं आंसू बर्दाश्त ना करा, तू बेटी दे आंसू बर्दाश्त ना करे, ते मेरे पाक नबी ते रब वास्ते अपनी बेटी दा खून जिस्म तो निकलदा बर्दाश्त कर रहे ने। अल्लाह दे नबी इंज कलेजे ना लगाया, दुख बड़ा पहुंचे है, परेशानी बड़ी पहुंची है, सारे गम ते दुख बंदा अपने भुल जांदा है। नबी पाक नूं पत्थर वजे ने, अल्लाह दे नबी भुल जांदे ने। मियां मेरे नबी नूं बैतुल्ला दे अंदर सजदे दी हालत विच गंदियां ओजरियां रखियां गईयां, अपनियां ओजरियां ते नबी भुल गया। गल पाक विच कपड़ा पा के खिचिया गया, मेरा नबी ओ ते भुल जांदा है, लेकिन बेटी दा दुख नबी कोलों भुलिया नहीं जांदा। अल्लाह दे नबी पता की आंदे ने, ओ बेटियां नूं ला वारस ना छड़िया कर, बेटियां दा दर्द वंडिया कर, बेटी तेरे दरवाजे ते अपना दुखड़ा सुनावन आए, ते बेटी ते दुख सुनिया कर। बाप ही नहीं सुनदा ते कौन सुनेगा, भाई नहीं बेट अपनी भैन दे दुख दर्द सुनेगा ते कौन सुनेगा। ए भी मेरे पाक नबी दी सीरत है, बेटी सुनांदी है अल्लाह दे नबी दुख सुन दे जा रहे ने। ते मेरे नबी पता है की फरमाया, मेरे सहाबा मेरी बेटी नाल जिन्ने एडा जुलम कीता है, मेरी बेटी नूं जिन्ने इस तरह नाल मारे है, वो जिथे भी पकड़िया जाए ओनू अग विच साड़ दिता जाए। तेरा का प्रबंध ने नहीं, ए अजाब ते अल्लाह ही देना है, पर मेरे सहाबा नबी नूं दुख इस बेटी दी तकलीफ दी वजह नाल किन्ना पहुंचया। आका फरमांदे ने, ओ मेरे सहाबा मेरी बेटी दा दुश्मन, मेरी ज़ैनब दा वैरी ते दुश्मन अगर बैतुल्ला दे गुलाब दे थल्ले भी चला जाए, ओथे भी पकड़ के इनू कतल कर दिता जाए। अल्लाह अल्लाह मेरे पाक नबी ने अपनी बेटी वास्ते दुख बर्दाश्त कीते, बेटी ने बाप वास्ते बड़ियां तकलीफां बर्दाश्त कीतियां। फिर एक वेला ओ भी आया जदों ए होई बेटी नूं मारन वाला, छुपदा छुपदा मेरे नबी दे कोल आ जांदा है, अपना कसूर मन लैंदा है, आंदा है सोनिया मैं ओ बदनसीब
नसीबां मैं ओ किस्मत दा मारिया जिन्ना तुहाडी बेटी नू नेजा मारिया अल्लाह दे नबी मैं वां मेरे कोल गलती हो गई है मेरी माफी हो सकती है मेनू माफ कीता जा सकदा है मैं फिर क्यों न कमां ऐ नी रहबर जमातां दे ओए कायनात दा इमाम ते आवे कायनात दा पीर ते आवे इन्ना स्टेजा ते बह के लकद कान लकुम फी रसूल अल्लाह उसवतुन हसना ए आयता सुनानिया बड़िया आसान ने वमा ताकुम रसूल फखुजू हो वमा नहा गुमान हो ए आयता सुनानिया ते बड़िया आसान ने ए आयता इन्ना वास्ते ते नहीं उतरिया ए आयता मौलविया वास्ते भी उतरिया ने अज अपने आप ते अमल नहीं करता मेरे नबी ने अपनी बेटी दे दुश्मन नो माफ कर दिता आंदे ने मेरे ओए तू जुलम ते बड़ा कीता है पर जा अज मैं मुहम्मद ने तेनू माफ कर दिता है ओए नबी माफ कर दे ओ तुहाडे कोल ओदा केड़ा है मेरे पैगंबर दे कोल ते खत्मे नबुवत दा ओदा खत्मे नबुवत दा ताज पहनाया मेरे रब ने मेरा पैगंबर दे मेरा आज दीरा ओ तू मरियम नवाज नू नाल मियां खोपे ते बिठा के तू खुलदा नहीं समांदा आने मेरा बड़ा वड्डा मियां शान वद गया मेरा मुहम्मद ते होवे जिन्ने मस्जिद अक्सा दे अंदर आदम दी इमामत कराई जिन्ने मस्जिद अक्सा दे अंदर इब्राहिम खलीलुल्लाह दी इमामत कराई है जिन्ने इस्माइल ज़बीहुल्लाह मूसा यहया ज़करिया ए नाम पे यादी इमामत करान वाला मेरा पैगंबर है जिंदी शान दे मुकाबले अंदर खुदा दी खुदाई विचों कोई नबी मुकाबला नहीं कर सकदा कोई उम्मती मुकाबला नहीं कर सकदा मैं ते कहा करना खुदा दी सारी खुदाई एक पल्ले विच रखी जाए मेरे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी जात दा फिर भी मुकाबला नहीं हो सकदा एडी उच्ची शान वाला जेड़ा पीर है एडी उच्ची शान वाला जेड़ा रहबर है एडी उच्ची शान वाला जेड़ा इमाम है ओ अपनिया तियां दे दुश्मना नू माफ करी जांदा है चाचा हमजा दे कातल नू माफ करी जांदा है तुहानू केड़ी पीड़ पैंदी है क्यों नहीं माफ कर दे इन्हां वर्करां नू क्यों नहीं माफ कर दे इन्हां नू क्यों दूर कर दे ओ ओ कोई इस्लाम कुफर दा ते लड़ाई झगड़ा कोई नहीं है ते झगड़ा सियासत दा ओ तेरा झगड़ा ते कुर्सियां दा आ तैनू कोई रोके ते टोके ना पर अल्लाह जुल जलाल दी कसम है मैं हक वाला आलम ओनू ही समझांगा हक वाला खतीब ओनू ही समझांगा बात हक के फिर ए ना वेखे मैं हक कमांगा ते मेरा ओदा चला जाएगा मैं हक वेखा करांगा हक बुलंद करांगा मेरा इक्तदार चला जाए अल्लाह जुल जलाल दी कसम है असि उस पैगंबर दे उम्मतियां असि उस नबी दा कलमा पढ़िया जिस पैगंबर नु मक्के दे काबर ओ एक टके दी कुर्सी दी वैल योगी है इधर मक्के दे जेड़े दुश्मन मेरे नबी दे तरले करदे ने तुसी कुर्सियां तरले कर कर के ले रहे हो उधर तरले करके मेरे रहबर ते रहनुमा मेरे पैगंबर नु कुर्सी दे रहे ने मक्के वाले आंदे ने ए अब्दुल्लाह दे बेटे मुहम्मद असी तैनू अपना सरदार मानने आ दौलत जिनिया चाहने तेरे कदमा विच ढेर कर देने आ तू नंगरी उठा ज
जिस लड़की औरत नाल शादी कहेंगा कर देवांगे। आयो पता लगिया जिंदे उम्मती असिया जेड़ा साडा इमाम है जेड़ा साडा रहबर है ओ साडा रहबर दुनिया दा लालची दुनिया दे ओ दिया दा लालची मेरा नबी नहीं मेरे मुस्तफा ने उन्हां नूं जवाब की दिता ओ मेरे हाथ दे चन्न ते सूरज अगर रख दिता जाए रूहे जमीन दा सोना ते चांदी मुहम्मद दे कदमा ते ढेर कर दिता जाए हर चीज नू छड़ना ते गवारा है लेकिन जिस मकसद वास्ते जिस दावत वास्ते मेरे रब ने मेरी डिप्टी लगाई है उस दावत तो मेरा कदम पीछे नहीं हट सकता। रब्बे जुल जलाल दी कसम है बुटवा भी बुटवी भी अल ऐलान कहेगा उकाड़े दी सर जमीन ते अल ऐलान कहेगा पैगंबर दी इज्जत वास्ते नबी दी हदीस वास्ते कोई मुखालफत कर दे लख बार कर जाए नबी दी हदीस वास्ते कोई बाइकाट कर दे हजार बार कर जाए नबी दी हदीस सुनान दे जुर्म अंदर कोई जलसे बंद कर दे बेशक कर जाए मैनू तेरे जलसे दी परवाह नहीं मैनू तुहाडी नाराजगी दी परवाह नहीं परवाह इस बात दी है किधरे नबी दी हदीस दी मुखालफत करके रब नाराज ना हो जाए रब दा रसूल नाराज ना हो जाए रब दे रसूल दी वजह ना कायनात नाराज हुंदी है हो जाए कायनात दी परवाह नहीं करांगे रब उस दा रसूल नाराज ना होए मेरा जुर्म की है मेरा कसूर की है मेरियां बेटियां ते इन्ना जालिमा ने इल्जाम तराशियां लाइया मेरे ते तानो तशनीफ की था मेरा जुर्म सिर्फ ऐसी मैं किया नबी पाक ने औरत दी सरबराई नो हराम किया है नजायज किया है वो औरत चाहे भुट्टो दी बेटी होए वो औरत चाहे नवाज शरीफ दी बेटी होए वो औरत चाहे किसे सदर दी बेटी होए वो औरत चाहे किसे जनरल दी बेटी होए वो औरत चाहे किसे जज दी बेटी होए वो औरत चाहे किसे पीर दी बेटी होए वो औरत चाहे किसे मुल्ला मलवाने दी बेटी होए जदों मेरे पैगंबर ने फरमाया मेरे रहबर ने मेरे हादियो मुर्शद ने फरमाया औरत दी सरबराई जायज नहीं जिस नबी ने फरमाया और रवैयदैन कर ए मानना है नबी दी बात इंदे ते जोर है आमीन ते जोर है सीने ते हाथ बनन ते जोर है और वो मलवाने भी अज डुब गए किधरे अज उन्ना दिया जबाना गूंगियां हो गईया क्यों नहीं इक्तदार दी हवस दे अंदर इक्तदार दी हिरस दे अंदर दुनिया दी लालच दी वजह नाल अज नबी दी ए हदीस क्यों नहीं याद आंदी अज पैगंबर दा ए फरमान क्यों नहीं याद आंदा इस वास्ते स्टेज दे बयान नहीं कीता जांदा कि ओ बेटी नवाज शरीफ दी है अगर स्टेज दे मिंबरे रसूल ते इस बात दा ऐलान कीता के नबी दा फरमान है औरत दी सरबराई जायज नहीं बड़े नाराज हो जानगे जा तैनू तेरे बड़े मुबारक मैनू मेरा मुहम्मद मुस्तफा मुबारक अल्लाहुम्मा जिद फजिद अल्लाह पाक ललकारे शेर हजरत मौलाना मोहम्मद अकरम जाहद पुटवी साहब दे उम्र अंदर इलम अंदर बरकत फरमाए और भाई आरफ तबस्सम साहब दे मोहब्बत भरी हुई दावत आए हुए मेहमान मेरी मुराद बड़े प्यारे भाई हजरत मौलाना उस्मान डोगर साहब ओ आन और कलाम सुनान मुख्तरम जनाब हजरत मौलाना उस्मान डोगर साहब
इस तो बाद इंशाल्लाह पोता शेखुल कुरान शहजादा अहले हदीस सत्तारा अहले हदीस हजरत मौलाना हाफिज नईमुर रहमान अजीज शेहोपुरी इंशाल्लाहुर रहमान बड़े ही मिठे और बहुत ही प्यारे अंदाज नाल खिताब फरमान के सारे सुनोगे ना इंशाल्लाह। ओ इन्नी ठंड नहीं जिन्ने ढिले जे जा रब दी तौहीद दा अलम बुलंद करो नारे तकबीर। अजे आवाज नहीं आई ते चावल इंशाल्लाह पक्के ने ठंडे पे होंदे ने नारे तकबीर। जरा बुकल ला के चादर दियां ना अल्लाह दी तौहीद दा अलम बुलंद करो इंशाल्लाह सवाब मिलेगा नारे तकबीर। अजमत मुस्तफा शान मुस्तफा ताजदारे खत्मे नबूवत अजमत सहाबा हजरत मौलाना करम जाहद भुटवी साहब हजरत मौलाना नईम उरमान शेखपुरी साहब हजरत मौलाना आदिल अहमद गरजाकी साहब इंशाल्लाह भी है ने आखिरी खिताब उन्होंने होगा तो फिदा उरमान तैयब साहब हम थोड़े सामने कलाम पेश करने वास्ते तशरीफ लियांदे ने मेरे प्यारे भाई हजरत मौलाना उस्मान डोगर साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वरकात। मैं शुक्र गुजार हाँ भाई आरफ साहब डॉक्टर नदीम साहब भाई अरसलान साहब जिन्होंने मैनु दावत दिती मैं नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम जो दो अशार और उस तो बाद इंशाल्लाह रहमान जो मैंने हुक्म किया गया शान सईदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अनु दे हवाले नाल एक दो अशआर पेश करके इजाजत चाहना बड़ी मोहब्बत नाल समात करना कि किसे बशर दा किसे मुल्क दा हुजूर वरगा मुकाम कोई नहीं। सारे कह दे सुभान अल्लाह तेरा गज के आखो मेरे भाई मौला मकास कादरा पाद साहब तू भी कह सुभान अल्लाह। अल्लाह ला किसे है बशर दा किसे है मुलक दा हुजूर वरगा मुकाम कोई नहीं। किसे है दसिदरा तू जाके अगे खुदा दे नेड़े के आम कोई नहीं। किसे बशर दा इसे मुलक दा हुजूर वरगा के आम कोई नहीं। करी काशिम साहब सुनिया जे नबी दे बद के दिखान वाला कदी भी जल्लत नहीं जा सकदा कबूल उस दी नमाज कोई नहीं। कबूल उस दी नमाज कोई नहीं दुरूद कोई नहीं सलाम कोई नहीं। किसे बशर दा किसे मुलक दा इसे मुलक दा किसे बशर दा हुजूर वरगा मकाम कोई नहीं। यतीम दे सर ते साया करके ते बेटियां मकाम देवे कह दो सुभान अल्लाह मोहब्बत नाल कह दो स्टेज वाले मेरे उलामा भी आख गुसरा आख मारा नाल अल्लाह ला बड़ा मोहब्बत वाला जुमला। किसे है बशर दा किसे मुलक दा
हुजूर बरगाह मकाम कोई नहीं यतीम दे सर ते साया करके ते बेटियां नु मकाम देवे खुदा दी कसमे कसम खुदा दी कदे भी दूजा हुजूर बरगाह नजाम कोई नहीं किसे बशरदा किसे मुलक दा हुजूर बरगाह मकाम कोई नहीं। और एक दो अशार सैयदना हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु दे हवाले नाल एक दो अशार पेश करके इजाजत चाहना। और बड़ी मोहब्बत वाला जुमला है और हक दा पैगाम हक दी बात है। पहला नंबर सिद्दीक अकबर दा पहला नंबर सिद्दीक अकबर दा जो इमाम अली है दरदा जो इमाम अली है दरदा बैत कर के अली ने दसा छोड़ आए बैत कह के अली ने दसा छोड़ आए। पहला नंबर सिद्दी ककबर दा पहला नंबर सिद्दी ककबर दा जो इमाम अली है दरदा बैत कह के अली ने दसा छोड़ आए बैत कर के अली ने दसा छोड़ आए। इंशाल्लाह अगर जुमले दी समझ आ जाए मेरे उलमा भी स्टेज बैठे सुभान अल्लाह कहेंगे सिद्दीक है मेरा भाई सिद्दीक है मेरा भाई नहीं साडे विच है जुदाई फैसला खुद अली ने करा छोड़ आए फैसला खुद अली ने करा छोड़ आए। दूजा उमर फरूख कह आया दूजा उमर फरूख कह आया जिस काफिरन तड़पाया आके कहा बेददर जे खुला छोड़ आए आके कहा बेददर जे खुला छोड़ आए। और आखिरी दो अशार दो जुमले पेश करके इजाजत चाहवांगा फिर तो बाद उलमाए किराम दा खिताब भाई हाफिज तैयब इंशाल्लाह उन्हां दा नातिया कलाम पेश होएगा फिदा रहमान तैयब साहब। और मैं इंशाल्लाह रहमान अपने भाई की फरमाइश पूरी करके जान लगे हाँ माँ जैसा दुनिया ते मिलदा ना प्यारे मावां नाल जिंदगी दी बखेरी बहारे मावां नाल जिंदगी दी बखेरी बहारे पहले नौ महीने तेनू पेट विच चालिया फिर तकलीफा सके सीने नाल लालिया सीने नाल लालिया सोने सोने नाम देके सीने नू पिठार दी मावा नाल जिंदगी दी वखरी बहारे बचपन विच तेरा रोवना सतावना अद्धी अद्धी राती तेरा मानू जगावना मानू जगावना बिस्मिल्ला पढ़ के हो गए बेदारे मावां नाल जिंदगी दी वखरी बहारे सलाम।